हेलो फ्रेंड, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे एकदम से। और दोस्तों, आज शाम को 5 बज गया है। ब्लॉग हमने शाम को स्टार्ट किया, 3 दिन लगभग ब्लॉग हमारा नहीं बना। थोड़ा हम काम में व्यस्त थे तो इसलिए ब्लॉग नहीं बना पाए, और श्रेया भी घर पे थी, ये भी नहीं बना रही थी, तो हमारा ब्लॉग 3 दिन नहीं बना है। तो आज शाम को हमने ब्लॉग स्टार्ट किया फिर से बनाना 3 दिन बाद। तो दोस्तों, और देखिए शाम हो चुका है तो एकदम मौसम काफ़ी अच्छा है। तो हम यहीं पे हम इधर बैठे हुए हैं। तो आज हमको थोड़ी प्रॉब्लम थी आँख में, तो हम 2 दिन से गए थे दिखाने के लिए, तो वहाँ से दिखा के तो आज सब दिखा उखा के आए, और चश्मा भी लग गया। हाँ, चश्मा भी लग गया, और ये बोल रहे हैं कि बुढ़े हो गए हैं। कहिए बुलाइए। तो बोल रहे हैं कि बुलाइए। तो दोस्तों चलते हैं। तो हमारे घर में आज हम आप लोगों को बताते हैं एक खांसी की अच्छी से अच्छी दवा। तो खांसी का एक घरेलू दवा तो घर पे ही बनाएंगे हम लोग। तो हमारे घर में सब हमारे घर पे सबको खांसी आ रही है, तो आज घर पे ही सोच रहे हैं कि दवा बनाएं। तो उसके लिए हमने मंगा लिया है, देखिए अदरक मंगा लिया है। तो अब चलते हैं गैस पे, इसको धीमी आंच करके खूब अच्छी तरीके से भुनेंगे। उसके बाद दिखाते हैं आप लोगों को और क्या आगे क्या प्रोसेस है इसका। तो इधर देखिए हमारी माता जी हैं। तो माता जी हमारी थोड़ी दीदी बैठी हैं, उन्होंने खटखट करे हैं। तो श्रेयो बाट में खटखटात रहा थे करते। तो पिताजी को भी खांसी आ रही, माता जी की भी, सिस्टर को भी, सबको खांसी आ रही घर में। इसलिए हम चलते हैं आज देसी दवा बनाते हैं, क्योंकि दुकान से दवा मंगा के हार चुके हैं, खांसी किसी का बंद नहीं हो रहा है। तो आज हम थोड़ा देसी दवा बनाते हैं। तो बनता कैसे है चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। तो पहले चल रहे हैं, सर्वप्रथम इसको हम गैस पे भुनेंगे धीमी आंच करके अच्छे तरीके से। चलते हैं, फिर आप लोग ब्लॉग करेंगे। दोस्तों अब चलते हैं, इसको हम गैस पे धीमी आंच, गैस जला दिए हैं तो गैस पे इसे धीमी आंच करके इसको भूनते हैं। तो दोस्तों इसको भूनने के लिए तो चाहिए था वो जाली टाइप में, लेकिन जाली हमारे पास है नहीं इसका भूनने के लिए। डायरेक्ट हम इसको गैस पे इसे रख के भून रहे हैं। दोस्तों इसको आज में भूनने से इसका जो तीखापन है कुछ हल्का हो जाएगा। काला हो चुका है, और इसको अब लेकर चलते हैं पानी में खूब अच्छे तरीके से धुएंगे। तो दोस्तों इसमें जो अब एकदम पूरा ये भून चुका है, और जो इसका कालापन है अब पानी डालकर इसको मसल करके खूब अच्छे तरीके से धो करके इस कालेपन में जो कालापन है इसको ख़त्म कर देते हैं। तो दोस्तों इसको हमने पूरे अच्छी तरीके से धुल लिया है, और जितना लगभग कालापन था ज़्यादा से ज़्यादा निकल चुका है, बस थोड़ा सा इसमें कहीं कहीं लगा है। तो अब इसको हम बारीक से काट लेते हैं। इसको छोटा छोटा टुकड़ा करके, तो जिसके पास मिक्सर मशीन हो उसमें, या जिसके पास मिक्सर मशीन हो उसमें इसको खूब अच्छे तरीके से बारीक कर लें। नहीं तो हम लोगों के गांव में आप जानते हैं तो सिल और लोढ़ा रहता है, तो उसी से हम लोग इसको अच्छे तरीके से महीन करेंगे पीस करके। तो दोस्तों देखो ये हम सिल पे इसको खूब घिसा करके बारीक कर दे रहे हैं। तो आप लोग भी जब बनाना तो इसको सिल पे या मिक्सर मशीन में इसको घिसवा करके एकदम बारीक कर देना। ये एकदम काफ़ी बारीक हो चुका है। तो दोस्तों कढ़ाई रख दिया है, तो अब कढ़ाई एकदम हल्का सा गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम डालते हैं पहले अदरक। जो हमने अदरक पीसा है तो उसको पहले धीरे से इसमें डालते हैं। तो इसमें अदरक, तो दोस्तों इसमें इसको हम इसमें डाल करके हल्का हल्का गर्म करेंगे। तो देखिए नीचे आंच तेजी होने के कारण नीचे पकड़ रहा है। तो इसमें अब हम डालते हैं थोड़ा सा गुड़ उठा के।
तो इसमें हम डाल दिए हैं दोस्तों गुड़। तो गुड़ अब धीरे धीरे इसमें मिक्स होगा और आँच को एकदम नॉर्मल कर देना है, एकदम हल्का सा, बहुत हल्के आँच में इसको पकाना है। तो आँच में एकदम नॉर्मल कर दिए हैं दोस्तों। तो अब ये धीरे धीरे देखिए एकदम जो इसमें गुड़ डाले हैं वो धीरे धीरे पिघल रहा है। पिघल करके अब इसमें सब एक तरफ से खांसी में बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। तो अब देखिए ये पूरी तरीके से एकदम इसका जो इसमें गुड़ डाले थे पूरी तरीके से एकदम पिघल चुका है। तो अब धीरे धीरे अदरक हम डाले थे, अब इसको अदरक को अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे। तो हम इसको चला चला के चम्मच से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। हल्के आंच में इसको हम बहुत अच्छे तरीके से पकाएंगे। इसमें जो आदि और गुड़ था पूरा एकदम मिक्स हो चुका है। तो अब धीरे धीरे इसको हल्के आंच में पकाएंगे। तो इसके बाद इसका तीखापन, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा कड़वापन इसमें आ गया होगा, तो इसका कड़वापन कम करने के लिए हमने थोड़ा सा इसमें इसका फ्लेवर जिससे चेंज हो जाए कि सब लोग खा लें, बच्चे भी खा लें, बड़े भी खा लें। नहीं तो बच्चे इसको खा नहीं पाएंगे क्योंकि इसमें थोड़ा कड़वापन ज़्यादा हो गया है। तो अब इसको हम करते हैं, इसमें डालेंगे थोड़ा सा 1 चम्मच पीसे हैं, ये जीरा है, इसमें हम 1 चम्मच जीरा डालेंगे। तो जीरा डालेंगे, उसके बाद मिर्च डालेंगे और उसी के साथ साथ ये 1 चम्मच है, तो इसमें 1 चम्मच दालचीनी थोड़ा सा करके मिक्स करेंगे। तो इसको अच्छे तरीके से फिर चला देंगे। इसमें थोड़ा सा हम नमक मिक्स कर देते हैं, तो जो व्हाइट वाला नमक खाया जाता है घर में वही है। तो और थोड़ा सा इसमें 1 चम्मच इसमें काला मिर्च नमक, लगभग 1 चम्मच, लगभग 1 चम्मच काला नमक इसमें हम मिक्स कर देते हैं। तो इसका फ्लेवर जो है खाने में काफ़ी अच्छा हो जाएगा, तो चेंज हो जाएगा, इससे सब लोग मतलब बच्चे भी खा सकते हैं और फ्लेवर भी चेंज हो जाएगा इसका पूरा। तो इसको अब देखिए हल्के हल्के आंच में पका करके इसको हम सब मिक्स करके। तो दोस्तों इसमें जो हल्दी है एंटीबायोटिक है, तो इसको डालना हमने भूल गया था। तो अब इसमें थोड़ा सा हम 1 चम्मच हल्दी मिक्स कर देते हैं। तो जो कि ये एंटीबायोटिक है, ये हर जगह काम करता है। तब इसको अच्छे तरीके से हल्दी को इसमें मिक्स कर देते हैं। खांसी की जो देसी दवा है एकदम पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। तो अब इसको हम एक साफ बर्तन में पलट लेंगे अभी। तो दोस्तों इसको खाने के बाद आधा घंटे तक पानी ना पिए तो ये अच्छे तरीके से काम करेगा, बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। आप 1 से 2 दिन खाएंगे तो आपको इतनी अच्छी राहत देगा ये। तो आपको इतनी अच्छी राहत मिलेगी इससे कि आपका काफ़ी आराम आपको लगेगा। क्योंकि हमारे घर में देखिए सब लोग परेशान हैं, लेकिन कई शीशी लेकर के आए मेडिकल से तो आराम नहीं हुआ। तो हमने देसी नुस्खा हमें मालूम था, तो ये देसी नुस्खा हमने बनाया है। तो उससे इसको खाने से काफ़ी राहत मिलता है। तो हमने आज सब, तो हमारी माता जी को ज़्यादा खांसी आ रहा है, सिस्टर को आ रहा है, श्रेया को आ रहा है, पिताजी को भी आ रहा है। तो सबको 1-1 चम्मच खिलाएँगे, क्योंकि ये कड़वा तो थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन अब उससे कोई मतलब नहीं है। तो इसमें जितनी मटेरियल सप्रा है सब एंटीबायोटिक है लगभग। तो दोस्तों हमारा ये नुस्खा आपको कैसा लगा आप बताइएगा। तो आज के ब्लॉग में इतना ही, फिर आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। तो आप लोग एक बार इसको आजमा के जरूर देखिएगा।